हेलो मेरे प्यारे बच्चों, ये देखिए हमारे मिनी ट्रैक्टर कितने गंदे हो गए हैं। और इन पे देखो मेरे प्यारे बच्चों कितनी सारी मिट्टी लगी हुई है। मेरे प्यारे बच्चों, आज इनको हम लाए थे तालाब के किनारे धुलने, लेकिन मेरे प्यारे बच्चों ये देखिए तालाब में तो पहले से ही बहुत सारे खिलौने डूब रहे हैं। चलो चलो मेरे प्यारे बच्चों, इनको एक एक करके निकालता हूँ पहले, फिर अपने इन मिनी ट्रैक्टर को उसमें धुलता हूँ, क्योंकि इन पे बहुत सारी मिट्टी लगी हुई है। और अगर इन सारे मिनी टॉयज को मैं इनमें से निकाला नहीं तालाब से, तो इनको धुलूंगा कैसे बच्चों। तो चलो बच्चों, अपने हाथों से इनको पहले निकाल लेता हूँ। तो बच्चों ये है मिनी जीसीबी, इसको भी अपने तालाब से पहले निकालता हूँ। ओह नो, ये देखिए बच्चों, ये मिनी जीसीबी निकल आई। अब चलो हम इस बड़ी वाली ट्रेन को निकालते हैं। अरे नो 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 नो, निकला। अरे नो, ये देखो बच्चों, ये तो निकल आई। अरे निकल आई। आप चलो इस मिनी डंपर को निकालते हैं। ये देखो बच्चों, मिनी डंपर निकल आया है। और ये डंपर देखो कितना शानदार है बच्चों, ये बहुत बढ़िया है। अब इस चलो बड़े वाले डंपर को निकाल दे। ये देखो बच्चों, ये मिनी डंपर भी निकल आया। वाह, अब देखो बच्चों, हमारी येलो वाली जीसीबी तो डूबी जा रही है। ओ नो बच्चों, बचाओ बचाओ बचाओ, जल्दी जल्दी इसको। ये देखो देखो देखो, येलो वाली जीसीबी भी निकल आई बच्चों। देखो मेरे प्यारे बच्चों, अभी भी हमारे 2 टॉयज अभी पानी के भीतर पड़े हैं। ये देखो मिनी कार्स तो डूबी जा रही है बच्चों। बच्चों जल्दी जल्दी इसको निकालो, वरना तो डूब जाएगी। चलो जल्दी निकाल जाए। ये देखो बच्चों, मिनी कार्स भी निकल आई। ओ नो बच्चों, ये देखो बड़ा वाला मगरमच्छ पानी में डूबा जा रहा है। ओ नो, इसके ऊपर देखो डोल भी डूबी जा रही है। अरे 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 बच्चों, इसको बचाओ वरना है तो इसी में मर जाएगी। चलो चलो चलो, जल्दी से निकालते हैं। ये देखो बच्चों, हमारा बड़ा वाला मगरमच्छ भी निकल आया। तो यहाँ देखिए मेरे प्यारे बच्चों, हमारे सारे मिनी टॉयज जो थे ना बच्चों, पानी में डूब रहे थे, वो बाहर निकल आए हैं। तो चलो बच्चों, अब हमें मिनी ट्रैक्टर की जितनी भी मिट्टी है उनको अपने तालाब में धुल लेते हैं, फिर ये एकदम नए जैसे दिखने लगेंगे। तो सबसे पहले हम इस ट्रैक्टर की ट्रॉली को धुलेंगे। मेरे प्यारे बच्चों, इसमें ज़्यादा मिट्टी नहीं है, बट इसकी पहिया में लगी हुई है। तो चलो चलो इसको धुलते हैं। देखो देखो बच्चों, इसकी पहिया को हम अच्छे से धुल लेते हैं पानी से। देखो देखो देखो, कितना शानदार लग रहा है। तो यहाँ पर देखो बच्चों, हमने इस अपने मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली को धुल लिया है। तो इसको यहाँ रख देते हैं अब सूखने के लिए। अब देखो बच्चों, हमारे पास सिर्फ मिनी ट्रैक्टर्स बचे हैं मिट्टी धुलने के लिए। तो चलो बच्चों, सबसे पहले हम इस मिनी वाले ट्रैक्टर को धुलते हैं, क्योंकि ये छोटा है। चलो चलो चलो, ये देखो बच्चों, इसके ऊपर कितनी सारी मिट्टी जमी हुई है। और ये देखो कितना प्रीमियम लग रहा है। जानते हो बच्चों, इसको हमने अपनी नानी के यहाँ से लाए थे। हमारी नानी ने हमको गिफ्ट दिया था। और ये बहुत शानदार ट्रैक्टर है बच्चों, बहुत अच्छा है। और इस ट्रैक्टर की खास बात जानते हो बच्चों क्या है? ये सबसे छोटा है और दिखने में एकदम राजा मिनी ट्रैक्टर जैसा लगता है। चलो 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 बच्चों, जल्दी से इसको धुल लेते हैं पानी में। 1 2 3। ओ नो बच्चों, ये तो पानी में देखो चला गया। अब इसको हम जल्दी जल्दी धुल लेते हैं। ये देखो, इसकी पहिया को धुल लेते हैं, छोटी वाली पहले, फिर इधर वाली पहिया को धुल लेते हैं, फिर इधर वाली बड़ी पहिया को धुल लिया, फिर इधर देखो। देखो बच्चों, पानी कितना गंदा हो गया। पहले तो पानी बिल्कुल साफ था, अब तो गंदा हो गया। चलो चलो बच्चों, अब इसको हम इससे भीतर निकालते हैं। अरे बच्चों, ये तो निकल ही नहीं रहा है, लगता है ज्यादा गहरे पानी में चला गया है। चलो चलो बच्चों, कुछ करते हैं। अरे रे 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 रे, ओ नो बच्चों, ये देखिए मेरा ट्रैक्टर निकलने के बाद तो फिर से गंदा हो गया। ये देखो बच्चों, इसमें कितने सारे बालू लग गए। अरे नो बच्चों, ये देखो इसमें कितना सारा बालू फिर से लग गया।
अरे बच्चों, मेरी मेहनत तो बेकार गई बच्चों, मैं बहुत ज़्यादा दुखी हो गया। अब क्या करूं बच्चों, मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा, इसमें कितनी सारी बालू लग गया है। चलो बच्चों, इसको हम फिर से धुल लेते हैं। ये देखो बच्चों, हमने फिर से इसको पानी में डुबो दिया है और फिर से धुलते हैं। तो यहाँ देखो बच्चों, हमारा ट्रैक्टर फिर से नया हो गया है। चलो चलो, अब इसको अच्छे से पानी से निकालते हैं, कोई गलती नहीं होना चाहिए। ओह नो बच्चों, ये देखिए मेरा ट्रैक्टर तो निकल आया है अब की बार। तो चलो चलो बच्चों, इसको हम साइड में यहाँ खड़ा कर देते हैं। ये देखो बच्चों, मेरा मिनी ट्रैक्टर तो यहाँ खड़ा हो चुका है। अब चलो बच्चों, हम इस बड़े वाले ट्रैक्टर को धुल लेते हैं, इस पे बहुत सारी मिट्टी लगी हुई है। ओह नो बच्चों, ये देखो कितना शानदार लग रहा है, कितना प्रीमियम ट्रैक्टर है। इस ट्रैक्टर की खास बात यह है कि ये सबसे बड़ा होने के बाद भी इसको कोई हरा नहीं पाया आज तक। चलो चलो, इसको बहुत धुल देते हैं पानी में। चलो चलो, इसकी पहिया को जल्दी जल्दी धुल लेते हैं आगे की। अब इसके पीछे की पहिया को धुल लेते हैं बच्चों। यहाँ पर इस वाला भी धुल लेते हैं। यहाँ देखो बच्चों, राजा ट्रैक्टर को तो हम धुल रहे हैं अच्छे से। ये देखो, इसकी सारी पहियां तो पानी के भीतर डूब गई हैं बच्चों। ओह नो, मेरे को तो बहुत डर लग रहा है। चलो चलो बच्चों, मेरा ट्रैक्टर तो धुल गया। अब इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। चलो चलो, निकालते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो बाहर निकल ही नहीं रहा है। चलो चलो चलो, जूत लगाते हैं। ओह नो बच्चों, ये देखिए हमारा राजा मिनी ट्रैक्टर निकल आया है। वाह बच्चों, कितना शानदार लग रहा है। इसको उसी की जगह पे खड़ा कर देते हैं। तो देखें मेरे प्यारे बच्चों, हमारे सारे टॉयज तो बाहर निकल आए पानी के भीतर, और हमारे जो मिनी ट्रैक्टर पहले बहुत ज़्यादा गंदे थे उनको मेरे प्यारे बच्चों हम इस तालाब में धुल दिए, और ये देखो अब नए हो चुके हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, पहले तालाब बहुत ज़्यादा सुंदर था, इसमें पानी बहुत अच्छा था, लेकिन जब ये गंदे ट्रक आए उसमें ट्रैक्टर, तो उनको मैंने धुल दिया, तो ये सारे गंदे हो गए हैं बच्चों। तो मेरे प्यारे बच्चों, इन टॉयज़ के लिए और इस तालाब के लिए एक लाइक सब्सक्राइब तो बनता है, क्योंकि इन सारे टॉयज़ ने बहुत सारी मेहनत किया है बच्चों। आप लोगों को एंटरटेनमेंट करने के लिए, आपको लिए बहुत मेहनत करके वीडियो बनाई है। तो बच्चों, एक लाइक सब्सक्राइब तो बनता है। टाटा बाय बाय, राधे राधे, फिर मिलेंगे।